दोस्तों, ये देखिए यमी यमी सी टेस्टी टेस्टी सी ट्रीट है उन सब के लिए जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करा है और मेरी वीडियोस को लाइक करा है। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं करा है वो भी जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इतनी यमी सी ट्रीट खाने के लिए रेडी हो जाइए। बाकी मैं सिर्फ दिखा ही सकती हूँ क्योंकि फ़ोन से खाना तो इम्पॉसिबल है ना। कोई बात नहीं, आपके हिस्से का मैं खा लूँगी। आप बस मेरी वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू। मेरा चलता है सिक्का, मेरा नाम ही छोटा कांड बड़े बड़े।